ओरमांझी से सटे न्योरी में 4 दिन पहले आए आंधी तूफान ने पूरे इलाके में काफी तबाही मचाई। कई बड़े पेड़, मकान और बिजली के खंभे इसकी चपेट में आकर क्षतिग्रस्त हुए। नतीजा ये हुआ कि बिजली व्यवस्था 4 दिनों से ठप है। बिजली नहीं रहने से ग्रामीणों को काफी परेशानी हो रही है। ऐसे में ग्रामीण अधिकारियों से बिजली व्यवस्था दुरुस्त करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन विभाग की लापरवाही के चलते लोगों को बिजली नहीं मिल पा रही। ऐसे में 100 से ज्यादा ग्रामीणों ने बिजली विभाग ओरमांझी के अधिकारी से मिलकर बिजली की व्यवस्था दुरुस्त करने की मांग की। अधिकारी का कहना है कि बिजली के खंभे नहीं होने की वजह से ये परेशानी आ रही थी। अब ये समस्या खत्म हो गई है क्योंकि खंभे आ गए हैं। यहाँ पर आके जब धरना प्रदर्शन करने लगे, एसडीओ साहब से जब हम लोग का बात हुआ तो बोले कि आपका व्यवस्था हो जा रहा है, आपका 1 घंटा में काम हो जाएगा। तो अगर नहीं होती है तो कल हम लोग पूरा मजबूरन हम लोग का पूरा गांव का लेडीज जेंट्स सब आके हम लोग के एनएच जाम करेंगे और बिजली विभाग का सारा चीज़ को हम लोग तोड़ के चल जाएंगे। पोल टूट गया था, उसके बाद पोल जो है व्यवस्था हो गया है। रात में 10:30 बजे आया है। अभी गाड़ी मंगाए हैं ट्रैक्टर। उसके बाद पोल जो है थोड़ा सा आगे गिरा हुआ है। उसके बाद ला करके अभी जो है काम 1 घंटा के अंदर चालू हो जाएगा और उसमें आदमी लगा हुआ है काम करने के लिए। प्रखंड क्षेत्र में और जगह ऐसी समस्या है या सिर्फ यहीं? अब मतलब सब जगह था, सब जगह हो गया, अब बाकी यहीं रह गया है। तो फिर सोर्स की पैरवी की जरूरत क्यों पड़ती है? नहीं, सोर्स की पैरवी नहीं, ये हम लोग से बात नहीं किए, नहीं तो हम इनको समझा देते कि ऐसा बात है। कोई भी आदमी में हमसे बात नहीं किए। ग्रामीण आज आपकी समझ क्या बात रख रहे हैं? ग्रामीण का कहना है आज तो हम लोग का काम पोल गिर गया है, काम कर देंगे। न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार .in के साथ।